Welcome back. In this particular video, we are again talking about the solution of type B questions of chapter number 7, that is querying using SQL of information practice grade 12. This is part number 3 of this particular chapter solution. Iske previous session mein already humne first 9 or maybe 10 questions ka already discussion kar liya hai. अगर आपने उस वीडियो को नहीं देखा है तो ऊपर आई बटन पे क्लिक करके उस वीडियो तक आप जा सकते हैं। नमस्ते स्टूडेंट, दिस इज संजय एंड वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल टेक टिप नाउ। चलिए सीखते हैं और सीखने के साथ साथ समझते भी हैं। बट बिफोर दैट आई वुड लाइक टू रिक्वेस्ट यू दैट प्लीज सब्सक्राइब माई चैनल इफ यू हैवंट येट एंड इफ यू रियली लाइक दिस वीडियो देन प्लीज डोंट फॉरगेट टू लाइक एंड शेयर इट एज वेल। सो लेट्स मूव टू द क्वेश्चन नाउ। Now here you can see that one table is given by the name of club, and according to this table we have to find the output of these following statements. First of all, it is saying that select count distinct sport from the club. Now इस question में actually हमें number of sports जितने भी हैं individually उन्हें count करना है, और condition ये कि वो distinctly हमें count करना है। मतलब अगर आप कराटे को सिर्फ एक बार ले रहे तो second time आपको उसे count नहीं करना। So इसका मतलब total number of sports item कितने हैं वो हमें check करना है। So according to this question, this is 1, this is 2, this is 3, this is 4. So the answer of this particular question will be 4. You will get the answer like 4. Next question is saying that select minimum age from club where gender equal to female. Now this is my female. So जितने भी F हैं gender, उनकी जो minimum age है उनमें से जिसका सबसे smallest age है वो हमें find out करना है. So obviously this is my F, F, F and F. और अगर मैं इसके एज का कंपैरिजन करूं देन आई विल फाइंड दैट 34 इज द स्मॉलेस्ट वन. सो द ऑब्वियसली द आंसर विल बी 34. नेक्स्ट क्वेश्चन इज सेइंग दैट सेलेक्ट एवरेज पे फ्रॉम क्लब वेयर स्पोर्ट्स इक्वल टू कराटे. इन द सेंस मुझे अब जितने भी पेज हैं उनका एवरेज फाउंड आउट करना है, लेकिन स्पोर्ट्स आइटम जो है वो हमारा होना चाहिए कराटे. सो दिस इज माई कराटे फर्स्ट, दिस इज सेकेंड एंड दिस इज माई थर्ड. इसकी जो पे है दैट इज 1000 रुपीज, दिस इज 1200 रुपीज एंड दिस इज योर 1100 रुपीज. तो इन तीनों का अगर आप एवरेज फाइंड आउट करेंगे सो यू विल गेट 3300 डिवाइडेड बाय 3 इक्वल टू 1100. सो डेफिनेटली इसका जो आंसर होगा दैट विल बी 1100. आप इनको एग्जीक्यूट करके भी देख सकते हैं, बट एज आई सेड बिकॉज वी आर टॉकिंग इन रिटन फॉर्मेट सो वी आर नॉट यूजिंग प्रैक्टिकल काइंड ऑफ थिंग्स. नेक्स्ट क्वेश्चन इज व्हाट सेलेक्ट सम पे फ्रॉम क्लब वेयर डेट ऑफ ऐप इज ग्रेटर देन 31/1/98. It means first of all check out the date of app. So this is greater than 31st of January, this is also greater than, and then this is greater than, this is greater than, this and this, all these are greater than what the given date. Now the sum of pay, matlab ab iski jitne bhi pays hain unka hame sum nikalna hai. So this is 1000 3000 3800, then it will be 6000 and this will be 7100 and finally it will be 8800. So obviously jo iska final sum hoga 8800 hoga. Maybe ho sakta hai mere calculation अगर गलत हो जाए तो आई एम सॉरी फॉर दैट. मूव टू द नेक्स्ट क्वेश्चन नाउ. नाउ हियर अगेन वन न्यू टेबल इज गिवन बाय द नेम ऑफ स्टूडेंट एंड अकॉर्डिंग टू दिस पर्टिकुलर टेबल वी हैव टू फाइंड द आउटपुट ऑफ फॉलोइंग क्वेरीज. द फर्स्ट क्वेरी इज सेइंग दैट सेलेक्ट मिनिमम एवरेज मार्क फ्रॉम स्टूडेंट वेयर एवरेज मार्क इज लेस देन 75. फर्स्ट ऑफ ऑल यू सी हियर इट इज ऑलरेडी आस्किंग अबाउट द मिनिमम एज एंड हियर ऑल्सो कंपेयरिंग इट विद द 75. So as I said, this where clause doesn't make any sense as far as this query is concerned. So agar aap ise execute karoge to jo minimum hai obviously that is your I think 64.4, aur agar aap 75 se bhi kam mein comparison karoge obviously you will get about 64.4. So the answer is definitely 64.4 whether you are keeping this average mark is less than 75 or not. It doesn't make any sense. Next is what select some stipend from student where grade equal to B. So all the grades are B here. These are the grade B. And iska hume total summation find karna hai stipends ka. So this will be definitely 400, 750 and this is be 1150. So answer would be what 1150. Next it is talking about now average of the student where class equal to 12A. So this is my 12A class. And again here it is 12A and इसकी जो stipends है 950 and it will be divided by 2, so you will get what almost 475 rupees. So near about you can check it out by executing. The next is what select count distinct from the student. Now it will show you what
error. The reason is what? Because we are taking this distinct, but we are not mentioning any field name over here. So because यहाँ पे कोई फील्ड नेम हमने दिया ही नहीं है तो ये क्वेरी एग्जीक्यूट ही नहीं होगी और आपको एरर मिल जाएगा. सो दिस इज हाउ वी कैन गेट द सॉल्यूशन ऑफ दिस पर्टिकुलर क्वेश्चन. मूव टू द नेक्स्ट क्वेश्चन नाउ. इन अ डेटाबेस देर आर टू टेबल्स आर गिवन. यू कैन सी एम्प्लॉई इज गिवन एंड वॉट जॉब इज गिवन. नाउ अकॉर्डिंग टू दिस वी हैव टू राइट क्वेरीज फॉर द फॉलोइंग. नाउ द फर्स्ट क्वेश्चन इज सेइंग दैट राइट अ क्वेरी टू डिस्प्ले एम्प्लॉई आईडी, नेम ऑफ एम्प्लॉईज, जॉब आईडीज एंड जॉब टाइटल्स. नाउ फर्स्ट ऑफ ऑल यहां पर आप देखिए कि ये जो मेरी जॉब आईडी है इस एम्प्लॉई टेबल में, ये जॉब आईडी का पूरा डिटेल्स है वो आप यहां पे देख सकते हैं, जॉब टेबल में दिख रहा है. आपको यहां पे एक बात समझनी होगी कि ये दोनों टेबल जो हैं एम्प्लॉई और जॉब, ये आपस में एक दूसरे से क्या है, रिलेटेड है. कंसिडरिंग दिस इन द माइंड हम इस क्वेरी को क्या करेंगे, एग्जीक्यूट करेंगे. अब यहां पर एक बात मैं आपको बता दूं कि जब दोनों टेबल आपस में रिलेटेड है, ऑब्वियसली इस जॉब टेबल में ये आपकी फील्ड जो है जॉब आईडी, ये प्राइमरी की है और यहां पर ये आके क्या हो जाएगी, फॉरेन की. दैट्स वाई यू कैन सी कि यहां पे जो 102 है वो मल्टीपल टाइम हो रहा है या 103 भी मल्टीपल टाइम्स आ रहा है. नाउ इन दिस पर्टिकुलर टेबल दैट मीन्स आई एम टॉकिंग अबाउट दिस एम्प्लॉई हियर, दिस एम्प्लॉई आईडी इज वॉट योर प्राइमरी की. नाउ कीपिंग ऑल दीज थिंग्स इन द माइंड लेट्स राइट द क्वेरी फॉर दिस पर्टिकुलर क्वेश्चन. नाउ इट इज आस्किंग फॉर द एम्प्लॉई आईडी फर्स्ट. So I'll start writing with this select statement. Then I'll take this employee ID. Employee ID. Now name of employees. I'm taking this to name. Then it is saying that job ID. So obviously this is my job ID. And it is talking about the job titles. Now here it is coming from this job table. So you can take it to job title. Then we will say it from my table name is what, employee. And the second table is my job. Now here I'll put a condition where मुझे ये बताना होगा जॉब का प्राइमरी की इक्वल टू एम्प्लॉय का फॉरेन की. मतलब ये दोनों कॉमन फील्ड को हमें मेंशन करना होगा, इनका रिलेशन हमें डिफाइन करना होगा या बताना पड़ेगा, नॉट डिफाइनिंग. सो मैं यहां पे लिखूंगा जॉब डॉट जॉब आईडी इक्वल टू एम्प्लॉय डॉट जॉब आईडी एंड देन पुट दिस सेमी कॉलन. एंड जब आप इस क्वेरी को एग्जीक्यूट करेंगे देन यू विल सी इसका पूरा डिटेल आपको प्रॉपरली मिल जाएगा. यहां पर एक बात और मैं आपको बता दूं कि इन केस अगर कोई एरर इसमें आती है तो ये जो दोनों तीनों फील्ड्स हैं, सॉरी, इसके आगे इसका टेबल का नाम आप लिख सकते हैं लाइक एम्प्लॉई डॉट एम्प्लॉई आईडी, एम्प्लॉई डॉट नेम, एम्प्लॉई डॉट जॉब आईडी एंड इसके आगे आप लिख देंगे जॉब डॉट जॉब टाइटल. देन जब आप इसको एग्जीक्यूट करेंगे तो भी आपको प्रॉपर आंसर मिलेगा. सो आई होप आपको इसका आंसर समझ में आ रहा होगा. मूव टू द नेक्स्ट क्वेश्चन नाउ. Now here it is saying that write a query to display name of employees, sales and corresponding job titles who have achieved sales more than 13 lakhs. Now again name of employees from employee table, sales is from employee table and the job title is again coming from this job table. So again hame yahan pe relation ko mention karna hoga. So I am writing query for this. First of all I am taking this select, then name, then my sales. And then job title, so it is job title, I can take it to directly. एक बात मैं आपको क्लियर कर दूं, अगर मैं यहां पे जॉब आईडी लेता, चूंकि वो दोनों में कॉमन है तो मुझे उसके टेबल के नाम के साथ उसे प्रिफिक्स करना होता. इनफैक्ट आप चाहें तो यहां पे लिख सकते हैं employee डॉट नेम, employee डॉट सेल्स, देन जॉब डॉट जॉब टाइटल, राइट. सो आप इसे एग्जीक्यूट करके एक बार जरूर देखें. देन आप लिखिए फ्रॉम माई टेबल नेम इज ऑब्वियसली employee. And what my job? And then condition is what? Condition तो कुछ नहीं है लेकिन हम ये बता रहे हैं कि both are related with what? Job dot job ID equal to employee dot job ID, right? And after that it is saying that कि मुझे ये डिटेल सिर्फ उनकी दिखानी है जिनका सेल्स मोर देन 13 लैक्स है. तो ये तो मेरी एक पहली कंडीशन हो गई. एंड इसके बाद में आप यहां पर लिखेंगे एंड The sales amount should be greater than, you know, 13 lakhs. Now put this semicolon. So this is how we can execute this query. I hope आपको ये समझ में आ रहा होगा. Let's move to the next question now. Now it is saying that write a query to display names and corresponding job titles. This one of those employees who have sync anywhere in their names. Now we all know that anywhere in their names का मतलब sync कहीं पे भी वो चलेगा.
हियर वी विल यूज लाइक ऑपरेटर और उसके साथ हम यूज करेंगे वाइल्ड कार्ड जो कि होगा हमारा परसेंटेज। इस एक्सप्रेशन को इस्तेमाल करते हुए हम कंडीशन रेडी करेंगे और जॉब टाइटल ऑब्वियसली जॉब टेबल से आएगा और एम्प्लॉई से हम नेम को लेंगे। सो हमने यहाँ पे अब क्वेरी स्टार्ट की लिखनी सेलेक्ट, देन ऑब्वियसली वी कैन टेक इट टू नेम्स। और जैसे मैंने आपसे बार बार कहा आप टेबल के नाम के साथ इसे प्रीफिक्स कर लें अगर आपको कोई दिक्कत हो, एंड देन यू कैन टेक इट टू जॉब टाइटल, देन फ्रॉम माई टेबल दैट इज एम्प्लॉई एंड माई जॉब, एंड देन आफ्टर आई विल राइट दिस टू वेयर जॉब डॉट जॉब आई डी इक्वल टू एम्प्लॉई डॉट एम्प्लॉई आई डी सॉरी जॉब आई डी एंड इट इज सेइंग नेम लाइक एज आई सेड परसेंट सिंग परसेंट देन क्लोज दिस विद सेमी कॉलन। सो दिस विल बी द क्वेरी फॉर दिस पर्टिकुलर क्वेश्चन। वी हैव टू सेलेक्ट नेम एंड जॉब टाइटल फ्रॉम बोथ दी टेबल्स एंड देन इन वेयर क्लॉज यू हैव टू स्पेसिफाई द रिलेशन बिटवीन दीज टू टेबल्स एंड अकॉर्डिंगली यू हैव टू सेट द क्राइटेरिया फॉर दिस। लेट्स मूव टू द नेक्स्ट क्वेश्चन। नाउ हियर इट इज सेइंग आइडेंटिफाई फॉरेन की, तो मैंने ऑलरेडी आपको बताया कि दिस इज प्राइमरी की इन दिस जॉब टेबल और अकॉर्डिंग टू दिस ये यहाँ पे रिलेट हो रहा है जॉब आई डी, सो दिस विल बी फॉरेन की। सो एम्प्लॉई टेबल में जो आपका फॉरेन की है दैट इज योर जॉब आई डी, एंड एम्प्लॉई आई डी जो है इसका क्या है यहाँ पे प्राइमरी की है, एंड हियर दिस इज योर प्राइमरी की, राइट। राइट एसक्यूएल कमांड टू चेंज द जॉब आई डी टू 104 ऑफ द एम्प्लॉई। एम्प्लॉई टेबल में मुझे 104 आई डी चेंज करनी है जॉब आई डी, किसकी करनी है, जिसकी एम्प्लॉई आई डी क्या है मेरी E4 है, राइट। सो ऑब्वियसली यहाँ पे हम यूज करेंगे अपडेट, द नेम ऑफ टेबल इज माई एम्प्लॉई, देन वी हैव टू सेट माई जॉब आई डी इक्वल टू 104 एंड कंडीशन इज वॉट वेयर माई employee id equal to E4, okay, and then this semicolon and execute this will be converted to 104, right. So this is how we can write query for this. Move to the next question. Now here it is, employee table is given and according to this table we have to show the average salary for all the departments. These are the departments with more than 3 people in the job. ये मेरे departments हैं और जितने भी departments हैं जिस उन सब के लिए मुझे average salary find out करनी है और condition ये दिया हुआ है कि जहां पर किसी एक particular job के लिए 3 से ज्यादा employees लगे हों। So अब इसके लिए जो query हम execute करेंगे, सबसे पहले तो मैं लूंगा select, average के लिए we will take this aggregate function AVG, एंड चूंकि मुझे सैलरी को फाइंड आउट करना है इसलिए एवीजी सेल करूंगा, एंड फॉर ऑल द डिपार्टमेंट्स है तो पहले तो मैं यहां पे लिख देता हूं फ्रॉम माय टेबल दैट इज EMPL, एंड इसके बाद में ऑब्वियसली मैं यहां पे ग्रुप बाय क्लॉज का इस्तेमाल करूंगा जहां पे मैं बोलूंगा कि इसे ग्रुपिंग करो अकॉर्डिंग टू माय डिपार्टमेंट नंबर, एंड बिकॉज ग्रुप बाय तो मैं कर रहा हूं साथ में मुझे ये भी बताना है कि जहां पर जो जॉब है उसमें जो काउंटिंग हो रही है इंप्लॉइज की वो 3 होनी चाहिए। मतलब हैविंग किसे काउंट करेंगे आप, जॉब को काउंट करेंगे एंड इट शुड बी ग्रेटर देन हाउ मच 3 एंड देन पुट दिस सेमी कोलन। सो दिस इज हाउ आई मीन वी कैन राइट क्वेरी फॉर दिस पर्टिकुलर क्वेश्चन। आई होप आपको इस समझ में आ रहा होगा। मूव टू द नेक्स्ट क्वेश्चन। नाउ हियर इन दिस क्वेश्चन इट इज सेइंग दैट डिस्प्ले ओनली द जॉब्स विथ मैक्सिमम सैलरी ग्रेटर देन और इक्वल टू 3000 रुपीज। इसके लिए मैं सिंपली क्वेरी लिखूंगा सेलेक्ट जॉब ऑब्वियसली फ्रॉम माई टेबल दैट इज EMPL एंड ऑब्वियसली वेयर माई सेल इज ग्रेटर देन इक्वल टू, इट शुड बी एक्चुअली ग्रेटर देन इक्वल टू 3000 देन दिस सेमी कॉलन। देर इज नथिंग स्पेशल इन दिस क्वेरी। सो दिस इज हाउ वी कैन राइट क्वेरी फॉर इट। मूव टू द नेक्स्ट क्वेश्चन। नाउ find out number of employees having manager as job. It means we have to find the number, that means we will use function by the name of count, और जिनकी job as a manager है सिर्फ उनका ही हमें counting करना है। So first of all I'll take this select, then I'll take this count, and you can take it to employee number, table name is my obviously EMPL, and then group by obviously my job and having job equal to manager. You can also write job like manager, both can be taken. So this is how we can run query for this.
एंड यू कैन डू वन मोर थिंग, आप यहां पे वेयर क्लॉज भी ले सकते हो हैविंग की जगह. इट मीन्स इफ यू राइट सेलेक्ट, आफ्टर दैट इफ आई राइट वेयर माई जॉब इक्वल टू, और यू कैन से लाइक मैनेजर, एंड देन यू कैन राइट वॉट योर ग्रुप बाई क्लॉज लाइक जॉब, देन ऑल्सो ये आपको सेम आंसर प्रोवाइड करेगा. डिफरेंस सिर्फ इतना होगा कि यहां पे ये पहले सबकी ग्रुपिंग कर देगा, मतलब सबको काउंट कर लेगा, देन उसके बाद मैनेजर की बेसिस पे डेटा रिप्लेस करेगा. यहां पर सबसे पहले ये क्या करेगा, जितने भी जॉब्स हैं उनके अकॉर्डिंग सारे इंप्लॉइज की काउंटिंग करेगा, और बाद में उसमें से मैनेजर जो है जॉब उसकी बेसिस पे डेटा फिल्टर करके आपको रिजल्ट डिस्प्ले करेगा. यहां पर पहले जो डेटा है वो फिल्टर हो जाएगा मैनेजर के नाम से, और उस मैनेजर से रिलेटेड जितने भी इंप्लॉई नंबर है सिर्फ उनकी काउंटिंग होगी और आंसर आपको डिस्प्ले हो जाएगा. सो दिस इज हाउ वी कैन अंडरस्टैंड इट. मूव टू द नेक्स्ट क्वेश्चन नाउ. लिस्ट द काउंट ऑफ इंप्लॉइज ग्रुप्ड बाय द डिपार्टमेंट नंबर. अब यहां पे हमें सीधे सीधे क्या करना है, डिपार्टमेंट नंबर की बेसिस पे इंप्लॉइज की काउंटिंग करके रिजल्ट को डिस्प्ले कर देना है. सो आई कैन सिंपली राइट सेलेक्ट, देन आई टेक दिस काउंट, बिकॉज मुझे इंप्लॉइज को काउंट करना है, सो आई कैन टेक इट टू इंप्लॉई नंबर. द टेबल नेम इज माई ई एम पी एल, देन विदाउट एनी डाउट वी विल टेक दिस टू ग्रुप बाई, and then this will be department number, then this semicolon, and that's it. And if you want to elaborate it in more detailed way, so then you can take here like department number, ताकि वो आपको properly department number और उसके इतने employee हैं वो भी display कर सकें. But यहाँ पे चूंकि सिर्फ count of employees बोला है इसलिए मैंने सिर्फ count employee number लिया. Move to the next question now. List the sum of employee salaries grouped by the department. Now we have to sum the salary and it should be grouped by again department. So that is again the same question almost. So यहाँ पे मैं simply ले लेता हूँ sum, and the salary is my SAL from my table, that is EMPL, and the grouping will be like again same group my department number. And as I said, आप यहाँ पे फिर भी department number field को ले सकते हैं अगर आप थोड़ा सा बेहतर तरीके से आंसर डिस्प्ले करना चाहे. मूव टू द नेक्स्ट क्वेश्चन नाउ. हियर इट इज सेइंग दैट लिस्ट द मैक्सिमम सैलरी ऑफ एम्प्लॉइज ग्रुप्ड बाय देयर डिपार्टमेंट नंबर. सेम क्वेश्चन. अब यहां पर आप क्या करेंगे, जैसा मैंने ये क्वेश्चन अभी आपको बताया, यहां पे मैंने सम ले लिया था. अब यहां पे आप क्या करेंगे, इंस्टेड ऑफ टेकिंग सम आई विल टेक इट टू मैक्स सेल एंड रेस्ट विल बी द सेम, और आपको जो आंसर है वो आपका मिल जाएगा. सो आई होप अभी हमने जितने भी क्वेश्चंस देखे और उनके सॉल्यूशन को समझने की कोशिश की वो आपको क्लियर हो रहे होंगे. तो चलिए फिर आज के सेशन को यहीं पे क्लोज करते हैं और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में सेम चैप्टर के लास्ट पार्ट में, और देखेंगे वहां पे रिमेनिंग क्वेश्चंस के सॉल्यूशन. सो टिल देन कीप प्रैक्टिसिंग, कीप लर्निंग एंड टेक केयर ऑफ योरसेल्फ. थैंक यू फॉर वॉचिंग दिस वीडियो.